तो भाई एक क्वेश्चन मेरा 3XO ओनर्स से, जिनके पास 3XO मिनिमम 6 मंथ्स के लिए थी, और क्या उनको भी सनरूफ की इस वाले ब्लाइंड में कुछ आवाज आती है गाड़ी चलाते टाइम? मेनली मुझे ये चीज गर्मी में फील हुई, जब गाड़ी गर्मी में खड़ी रहती थी, तब जब भी मैं उसको लेके निकलता था तब यहाँ से कट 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 की आवाज बहुत आ रही थी। और ये सिर्फ मेरी गाड़ी में आ रही है या आप लोगों की भी गाड़ी में आई है दिक्कत? ये आप मुझे कंफर्म करके बताओ, वरना फिर मैं इसको महिंद्रा में दिखाता हूँ।